क्या आपकी भी हिचकी पानी पीने से चली जाती है? चलिए जानते हैं कि ऐसा क्यों होता है। जब हमें हिचकी आती है तो असल में हमारे डायफ्राम में अचानक झटका लगता है। ये वही मसल है जो सांस लेने में मदद करता है। अब सवाल ये है, पानी पीते ही हिचकी रुक क्यों जाती है? जब तुम पानी पीते हो तो तुम्हारा ध्यान ब्रीदिंग से हटकर स्वॉलोइंग पर चला जाता है। इससे डायफ्राम रिलैक्स हो जाता है और हिचकी रुक जाती है। साथ ही पानी पीने से वेगस नर्व स्टिमुलेट होती है, जो ब्रेन को सिग्नल भेजती है कि सब नॉर्मल है। इसीलिए अगली बार हिचकी आए तो बस पानी पियो और इंस्टेंट रिलीफ पाओ।